Good morning, 7th class. Okay, so in last class we have started chapter respiration in organisms, and we talk about why do we respire, what is respiration, what is occasion of the respiration, types of the respiration. We have studied in last lecture aerobic respiration and anaerobic respiration. What are the differences between aerobic respiration and anaerobic respiration? Aerobic meaning basically presence of oxygen. Then respiration occurs or takes place in the presence of oxygen. Anaerobic meaning in the absence of oxygen. Three reactions हमने की थी. First क्या है aerobic की थी, that is in presence of oxygen, meaning glucose is broken down into carbon dioxide, water and energy. Anaerobic में हमने आगे two reactions की थी. One is in yeast cells and second is in our muscle cells. Yeast cells में क्या form हो रहा था? Alcohol, carbon dioxide and energy. Muscle cells में क्या हो रहा था? जैसे lactic acid plus energy. Okay. And after that we have studied about breathing. What do you mean by breathing? Inhalation meaning taking in rich air, oxygen rich air in the body, and exhalation meaning giving out, or you can say get rid of the carbon dioxide rich air. Okay, as a breathing rate we have studied, meaning the number of times a person breathes in a minute is called, in a 1 minute or per minute is called breathing rate. Next we have started how do we breathe. Today we are going to start this topic in the detail. In last class I have given you to draw human respiratory system, the diagram of, or you can say bell level diagram of the human respiratory system, and I told you what the main organs of the human respiratory system, so that aap names bhi aapke sath kuch jaan pehchan ho jaye, introduction ho jaye, isliye maine last day aapko itna homework diya tha. Ab today we are going to start this topic in the detail. Okay, how do we breathe? Firstly, the respiratory system helps in the breathing. हमें breathing में help कौन कर रहा है? Respiratory system. The main parts of the respiratory system are nostrils. Nostrils meaning जो हमारे nose के जो parts हैं, that are nostrils, nasal cavity, पूरी की पूरी जो हमारी nasal cavity inside तक जा रही है, windpipe, जिसने हमने क्या name दिया था? Trachea, जो एक tube structure थी, tube like structure थी, जबरी जो क्या एयर के पैसेज में हेल्प कर रही थी, डेट इज ट्रेकिया और विंड पाइप. नेक्स्ट हमारे पास क्या था? टू मेन रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स डेट आर लंग्स, एंड वन क्या है? डायफ्राम, जो चेस्ट कैविटी के नीचे हमें क्या है? प्लेट लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है, डेट इज अ डायफ्राम. दिस इज डायफ्राम. ओके, नाउ ब्रीथिंग में हमारे पास कौन कौन से ऑर्गन्स क्या क्या इन्वॉल्व हो रहा है? ब्रीथिंग में रिब केज, जैसे रिब केज क्या होती है आपको थोड़ा सा बता दूं. जो हमारे लंग्स हैं, लंग्स आर वेरी सॉफ्ट ऑर्गन्स. जो हमारे लंग्स हैं, हम छह सब ऑर्गन्स, इंटरनल ऑर्गन्स क्या होते हैं? सॉफ्ट होते हैं, डैमेज जल्दी हो जाते हैं. तो इनकी प्रोटेक्शन के लिए, लंग्स की प्रोटेक्शन के लिए, जो लंग्स के अराउंड क्या है? रिब्स प्रेजेंट होते हैं. आपने स्केलेटन सिस्टम देखा है ना, उस पर रिब्स प्रेजेंट होते हैं. कितने पेयर प्रेजेंट होते हैं रिब्स के? 12 pairs. 12 pairs रिब्स के प्रेजेंट होते हैं, जिनमें से कुछ फ्लोटिंग रिब्स होते हैं. वो डिटेल में आपने लोअर क्लासेस में किया हुआ है. तो राजा जो ये रिब्स हैं, जो पूरे के पूरे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, जो हमें से पूरा का पूरा दिख रहा है ना, रिब्स का एक पूरा नेटवर्क बना हुआ है प्रॉपर, तो इसे हम क्या बोलते हैं? जो रिब्स के जो पेयर है एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है, किस चीज को? लंग्स को प्रोटेक्ट करने के लिए. तो इसे हम क्या बोलते हैं? रिब केज. क्या बोलते हैं? रिब केज. तो क्या क्या चीजें इन्वॉल्व हो रही है? हमारी रिब केज इन्वॉल्व हो रही है. मस्कुलर शीट बिलो द चेस्ट कैविटी, जो हमारी जो चेस्ट कैविटी है इसके बिलो जो ये मस्कुलर शीट है, जिसे मैंने क्या नेम दे दिया? डायफ्राम, वो इन्वॉल्व हो रही है. और क्या है? जो हमारी चेस्ट कैविटी है वो इन्वॉल्व हो रही है. ओके, तो कौन कौन से मीनिंग ऑर्गन ज्यादा इन्वॉल्व हो रहे हैं जब हम ब्रीथिंग कर रहे हैं? जैसे आप सांस को थोड़ा क्या है, डीपली सांस को लेकर देखो, आपको पता चलेगा कि क्या चीज आपकी क्या है, थोड़ा अपवर्ड जा रही है, क्या क्या डाउनवर्ड जा रही है, किसका साइज इंक्रीज हो रहा है, लंग्स का आइदर डिक्रीज हो रहा है, वो सारी की सारी मूवमेंट आप नोट करोगे. अगर आप रिलैक्स हो गए, जैसे हम मेडिटेशन करते हैं ना, वैसे अगर सांस लोगे तो आपको ये सारी चीजें नोट होंगी. ओके राजे, तो इनहेलेशन क्या होता है? सबसे पहले ब्रीथिंग इन, जो जो पूरे का पूरा रेस्पिरेशन प्रोसेस है, राजे इसके टू मैकेनिज्म होते हैं. एक क्या होता है? इनहेलेशन, और यू कैन से ब्रीथिंग इन.
एक क्या होता है एक्सहेलेशन, मीनिंग ब्रीथिंग आउट, मीनिंग एयर को अंदर लेकर आना और बॉडी से बाहर निकालना। यही सारा प्रोसेस है इसका। होता है कैसे है, कहते हैं ड्यूरिंग इनहेलेशन जो क्या है और ब्रीथिंग इन जब हम सांस को अंदर लेकर जा रहे हैं। आप लोग इसका प्रैक्टिकल भी खुद पे कर सकते हो क्योंकि हमारा ही प्रोसेस है, जो आप इजिली घर पे सांस को अंदर लेकर जाकर ये सारी चीज़ें नोट कर सकते हो। तो ब्रीथिंग इन में क्या होता है, जो हमारी चेस्ट कैविटी होती है उसका साइज इंक्रीज हो जाता है। साहस को अंदर को खींचोगे ना, जैसे ही जो आपकी जो चेस्ट कैविटी है ना, इसका साइज क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। चेस्ट कैविटी का साइज इंक्रीज हो जाएगा और जो डायाफ्राम है, जैसे ही जैसे साहस अंदर लेके जा रहे हैं, हवा हमारी बॉडी में जा रही है तो जिस ऑर्गन में एयर जाएगी उसका साइज अपने आप बढ़ेगा। और जो उसके नीचे प्रेजेंट है भाई, जब उसका साइज बढ़ गया, वो फिल हो गया, कोई बैलून है वो फिल होगा तो उसका साइज बढ़ेगा। तो जो उसके नीचे डायाफ्राम प्रेजेंट है तो वो क्या हो जाएगा, डाउनवर्ड हो जाएगा, क्या हो जाएगा, मूव्स डाउन। ओके, एयर एंटर्स इनटू द लंग्स, जब एयर एंड जो एयर है हमारे लंग्स में एंटर हो जाएगी तो ये सारे चेंजेस आ जाएंगे। ओके, बट जब ब्रीथिंग आउट, जब हमें एयर छोड़नी है हमारी बॉडी में से, कार्बन डाइऑक्साइड निकालनी है, तो चेस्ट कैविटी का साइज क्या हो जाएगा, रिड्यूस। और जो डायाफ्राम है वो क्या ऊपर पहुंच जाएगा, जैसे ही डायाफ्राम अपवर्ड होगा, मूव्स अप, तो हमारे लंग्स पे एक प्रेशर बनेगा और वो एयर्स क्या हो जाएगी, बॉडी से आउट हो जाएगी, एंड द एयर इज पुश्ड आउट फ्रॉम द लंग्स। कोई चीज नीचे से क्या है प्रेशर बना रही है, जब उसका साइज ऊपर को हो जाएगा, मतलब वो ऊपर को मूव हो जाएगा, तो जो एयर हमारे लंग्स में प्रेजेंट थी वो क्या है, बॉडी से आउट हो जाएगी। क्लियर है? तो ये सिंपल एक मैकेनिज्म था। बाकी पूरे के पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम की थोड़ी सी डिटेल भी हम कर लेते हैं, एक मिनट डायग्राम निकाल लूँ मैं पहले। हाँ जी, दिस इज ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। तो थोड़ा सा इसके बारे में स्टडी मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले क्या होता है, जो एयर है दैट एंटर्स इनटू द नॉस्ट्रिल्स और यू कैन से नोज, जो हमारे नॉस्ट्रिल्स हैं, देयर आर प्रेजेंस ऑफ वेरी वेरी टाइनी हेयर्स। नॉस्ट्रिल्स में क्या होते हैं, टाइनी हेयर्स प्रेजेंट होते हैं, एंड दैट हेयर्स हेल्प टू फिल्टर द एयर। क्योंकि जो एयर आती है उसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज, डस्ट पार्टिकल्स हो सकते हैं, तो उस एयर को फिल्टर करने का, उस एयर को कूल करने का, उस एयर को वार्म करने का, जो सारे के सारे फंक्शंस हमारे पास, कौन प्ले करेगा, द हेयर्स दैट आर प्रेजेंट इन द नॉस्ट्रल कैविटी। तो एयर फिल्टर होकर, एयर कूल होकर नॉस्ट्रल कैविटी से कहाँ पे एंटर होगी, हमारे फेरेंक्स में, और फेरेंक्स में से एयर कहाँ पे जाएगी, जैसे फेरेंक्स है जो, इधर एक बात नोट करने वाली है, जो फेरेंक्स है ना वो हमारे जो डाइजेस्टिव सिस्टम है और जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम है दोनों का ही पार्ट है। लेकिन जो हमारी विंड पाइप है, इफ फूड एंटर्स इनटू द विंड पाइप देन वो ब्लॉक हो जाएगी, एयर की एंट्री क्या है वहां पे ब्लॉक हो जाएगी, फूड उसे ब्लॉक कर देगा, तो क्या है, कोई भी इंसान क्या है, उसकी डेथ हो जाएगी। तो ये जो फूड है, जब फेरेंक्स में तो फूड भी आ रहा है, फेरेंक्स में तो एयर भी आ रही है, तो जो फूड है वो क्या है, हमारी जो विंड पाइप में एंटर ना हो, इसके लिए बॉडी में एक अपना सिस्टम होता है। जो हमारा वॉइस बॉक्स है जो फेरेंक्स के नीचे होता है, वॉइस बॉक्स पता है ना, लेरेंक्स होता है जो, तो जो ये लेरेंक्स है इसके ऊपर ना एक फ्लिप लाइक अपनी, फ्लिप तो समझते हो ना क्या होता है, एक फ्लिप लाइक फिल्टरिंग कवरिंग प्रेजेंट होती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, एपिग्लॉटिस। जिसे हम क्या बोलते हैं, एपिग्लॉटिस। तो एपिग्लॉटिस का पर्पस क्या है, एपिग्लॉटिस प्रिवेंट द एंट्री ऑफ फूड इनटू विंड पाइप। एपिग्लॉटिस एक ही काम करती है कि जो फूड है वो विंड पाइप में एंटर ना हो, विंड पाइप में जस्ट किसकी चीज की एंट्री हो, एयर की एंट्री हो। ओके राजे, देन एयर एंटर्स इनटू द ट्रेकिया। ओके, देन इज ट्रेकिया, दिस इज ट्रेकिया, देन दिस ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर और यू कैन से दिस विंड पाइप और ट्रेकिया हैव अ सी लाइक स्ट्रक्चर्स इन विंड पाइप, देयर आर यू कैन से ट्रेकिया, देयर आर सी फॉर्म स्ट्रक्चर्स और सी लाइक स्ट्रक्चर्स दैट वी कॉल देम कार्टिलेज रिंग्स। उनको हम क्या बोलते हैं, जैसे कार्टिलेज रिंग्स बोलते हैं। और जो जैसे कार्टिलेज रिंग्स है, इनका फंक्शन क्या होता है, इट प्रिवेंट द कोलैप्सिंग ऑफ द ट्रेकिया। किस चीज को प्रिवेंट करता है, कोलैप्सिंग ऑफ ट्रेकिया। कोलैप्सिंग ऑफ ट्रेकिया मीनिंग, जैसे इफ सपोज इफ देयर इज नो एयर इन द विंड पाइप, सपोज इफ देयर इज नो एयर इन द विंड पाइप,
देन वो जो उसकी वॉल्स हैं वो एक दूसरे के साथ चिपक ना जाए, उस चीज को प्रिवेंट करने के लिए, फॉर प्रिवेंटिंग द कोलैप्सिंग ऑफ द ट्रेकिया, सी रिंग्स और यू कैन से कार्टिलेज रिंग्स आर प्रेजेंट इन द ट्रेकिया. ओके, फर्दर दिस ट्रेकिया डिवाइडेड इंटू टू पार्ट्स, दैट इज ब्रोंकाई, वन इन द लेफ्ट लंग एंड वन इज इन द राइट लंग. दीज ब्रोंकाई फर्दर divided into a very thin tubes that are bronchioles, and bronchioles further open into, and these bronchioles further lead to a balloon like structure that we call alveoli, and alveoli are covered with a network of capillaries. जो ये alveoli है जैसे जे के जो हमारी ब्लड कैपलरीज होती हैं उनके नेटवर्क से कवर की होती है. तो जो मीनिंग इनमें क्या मूव होता रहता है, ब्लड. तो जो हमारी हमने जो ब्रीथिंग इन की सांस लिया था, जो एयर हम इधर तक ले आए वो एल्वुलाइज में आ गई ना, जितना हमने प्रोसेस स्टडी किया. तो रजे एल्वुलाई में से जो ऑक्सीजन है वो कहाँ पे पास हो जाएगी, हमारे ब्लड में, क्योंकि एल्वुलाई की जो कवरिंग होती है ना उसमें से कोई भी चीज़ बहुत ईजी क्या है मूव कर सकती है. एक हम कह सकते हैं वो बहुत ईजिली क्या है ट्रांसपोर्ट हो सकती है. ट्रांसपोर्ट किस में हो सकती है, ब्लड में. कौन से प्रोसेस के साथ, डिफ्यूजन. डिफ्यूजन क्या होता है, व्हेन एनीथिंग मूव्स फ्रॉम इट्स हायर कंसेंट्रेशन. अब ऑक्सीजन की इधर हायर कंसेंट्रेशन है ना, क्योंकि एटमॉस्फेयर में जो ऑक्सीजन की कंसेंट्रेशन है वही एयर हमने अंदर ली है, हमारी बॉडी में ऑक्सीजन की कंसेंट्रेशन कम है, तो ऑक्सीजन इसमें से हमारे ब्लड में एंटर हो जाएगी. और जो जो ब्लड था उसमें कार्बन डाइऑक्साइड थी, और कार्बन डाइऑक्साइड ब्लड में से किस में आ जाएगी, एल्वियोली में. और जो सारी की सारी कार्बन डाइऑक्साइड जब लंग्स में कलेक्ट हो जाएगी तो हम सांस छोड़ देते हैं. Meaning this is the method how gases are exchanged in the lungs. Gases lungs में कैसे exchange हो सकती है आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं है, फिर भी मैंने बहुत ट्राई की है कि सिंपल लैंग्वेज में आपको ये चीज़ क्लियर कर दूँ. सो दिस इज ऑल अबाउट द ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम. कौन सा प्रोसेस है, कैसे काम हो रहा है, कौन सा मैकेनिज्म है, इनहेलेशन हो रही है, और यू कैन से वी ब्रिंग्स एयर, ब्रीथिंग इन एंड ब्रीथिंग आउट हो रहा है, और जो पूरा सिस्टम है जो जिसके सारे ऑर्गन्स मैंने आपको स्टडी करवा दिए, किसका क्या फंक्शन है, कहाँ पे कौन क्या रोल प्ले कर रहा है. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट द ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम. कुछ और स्लाइड्स दिखा रही हूँ आपको. दिस इज द मैकेनिज्म ऑफ ब्रीदिंग, जो हमने पहले स्टडी किया था ना, ब्रीथिंग इन में क्या है, कौन सी चीज अपवर्ड हो रही है, कौन सी डाउनवर्ड हो रही है. जैसे दिस इज द मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग. अब ब्रीथिंग में हम इधर देख रहे हैं कि क्या हो रहा है, इनहेलेशन में क्या हो रहा है और एक्सहेलेशन में क्या हो रहा है. ठीक है, ध्यान से. अगर एयर है जब हम क्या है जब बॉडी में जा रही है, तो सबसे पहले जो चेस्ट कैविटी है उसका साइज इंक्रीज हो जाता है, जो रिब्स हैं वो आउट को आ जाते हैं क्योंकि साइज इंक्रीज हो जाता है, और जो डायाफ्राम है वो क्या है नीचे को मूव हो जाता है. यही तीन चेंजेस, दो चेंजेस हमने बात की थी. और इस साइड जब हम एयर को ऊपर को करना होता है, उसे नीचे से फोर्स लगता है, जो डायाफ्राम है वो क्या है मूव अपवर्ड. ठीक है, मतलब ऊपर को मूव होना स्टार्ट हो जाता है. और जो चेस्ट कैविटी का साइज है, जैसे इस पे प्रेशर लगता है रिब बैक और स्टार्ट हो जाता है, उसका साइज डिक्रीज होना स्टार्ट होता है, तो जो एयर है उस पे एक फोर्स लगता है और एयर क्या है ऑफ जाने स्टार्ट हो जाती है, एयर मूव्स ऑफ. ओके, सो दिस इज होल प्रोसेस ऑफ मैकेनिज्म ऑफ द रेस्पिरेशन, और रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस इन द ह्यूमंस. ओके, रजे. This is also simple model of the respiratory system. You can also try it on the home. This is a model बनना कैसे, जो मॉडल है उसके लिए क्या आपने जो बॉटल लेनी है प्लास्टिक की ना, प्लास्टिक की बॉटल में एक जो आपकी पाइप नहीं, स्ट्रॉ नहीं होती, स्ट्रॉ पाइप होती है जो है ना, जो स्ट्रॉ पाइप है उसे लेकर उसको क्या है दोनों साइड बैलून आपने क्या है रबड़ ले लेना, रबड़ से बैलून फिट कर देंगे आप, जैसे आपको डायग्राम में दिख रहा है ना. उसके बाद आपने क्या करना है, जैसे इस दोनों में बैलून फिट कर दिए ना स्ट्रॉ पाइप लेकर, और प्लास्टिक की बॉटल में जो ऊपर आपने इधर कवरिंग क्या करनी है, बैलून ही बैलून को फाड़ कर बैलून की ही ऊपर कवरिंग कर लेना.
ओके, उसमें से पाइप आपकी इजली ट्रांसपोर्ट हो जाएगी। तो जैसे ही आप ऊपर से एयर फिल करोगे तो आप क्या देखोगे, और नीचे भी बॉटल को कट करके अपने बैलून ही लगा दोगे, ठीक है ना। जैसे ही आप ऊपर से मतलब उसमें से एयर पुश करोगे तो आप क्या देखोगे, तो बैलून जो दोनों फिल हो जाएंगे और जो डायाफ्राम है वो नीचे को आ जाएगा। कौन सा मैकेनिज्म हो रहा है? इनहेलेशन का। जैसे ही आप वहां से अपना मुंह हटा दोगे और जो एयर है वो रिमूव कर दोगे, जो डायाफ्राम है वो इस जगह से ऊपर को आ जाएगा अपने आप। हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ एयर गई और बैलून्स का जो साइज था वो क्या हुआ, डिक्रीज हो जाएगा। तो दैट इज द मॉडल ऑफ द ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम। ओके रजे, नेक्स्ट हमारे पास क्या है, बट डू वी ब्रीथ आउट। मैंने आपको कब से कहा कि वो इनटेक ऑक्सीजन एंड वी ब्रीथ आउट कार्बन डाइऑक्साइड, बट हाउ वी कैन फॉर्म डेट के जो गैस हम जो आउट कर रहे हैं डेट इज अ कार्बन डाइऑक्साइड, उसके लिए एक एक्टिविटी होती है। तो हम क्या करेंगे, जो टेस्ट ट्यूब होती है उसमें क्या है, जो लाइम वाटर ले लेंगे और उसमें क्या है, एक प्लास्टिक की स्ट्रॉ, मैंने पहले भी स्ट्रॉ की बात की है, एक प्लास्टिक की स्ट्रॉ हम लगा लेंगे और उस लाइम वाटर में जैसे ही हम जो हम सांस छोड़ते हैं हमारे मौत से क्या है, जो एयर है वो उसमें क्या है ब्लो करेंगे, तो हम क्या देखेंगे, डेट लाइम वाटर टर्न्स इनटू मिल्की कलर। वो लाइम वाटर कौन से कलर में टर्न हो जाएगा, मिल्की कलर में। इफ दैट टर्न्स इनटू मिल्की कलर, मीनिंग वो क्या शो कर रहा है, द एयर दैट वी ब्रीथ आउट कंटेन्स कार्बन डाइऑक्साइड, बिकॉज लाइम वाटर ओनली टर्न्स मिल्की इन द प्रेजेंस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। क्योंकि जो लाइम वाटर है वो किसकी प्रेजेंस में मिल्की होता है, कार्बन डाइऑक्साइड की प्रेजेंस में। क्लियर है जी। तो जो एक छोटी सी एक्टिविटी होती है, जो वैसे तो बच्चों को हर ईयर हम करवाते हैं लेकिन इस बार लैब में तो नहीं हो सकती, फिर भी मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट क्लास में वी विल स्टडी व्हाट ब्रीथिंग इन अदर एनिमल्स, ये जो डिफरेंट डिफरेंट अदर एनिमल्स हैं उनमें कौन सा प्रोसेस है। जैसे हमने अभी स्टडी किया ह्यूमंस में, किया था ना सारे का सारा प्रोसेस, जितना हमने अभी तक स्टडी किया रहा था डेट इज इन ह्यूमंस, बट रिगार्डिंग अदर एनिमल्स वी विल स्टडी इट इन टू नेक्स्ट क्लास। ह्यूमन रेस्पिरेटरी सिस्टम डायग्राम, उसकी लेबलिंग, प्लस हर एक जो उसका ऑर्गन है उसका फंक्शन आपको क्लियर हो, और मैकेनिज्म ऑफ द रेस्पिरेटरी सिस्टम। ओके रजे, होप सो यू ऑल अंडरस्टूड। इफ यू स्टिल हैव एनी क्वेरी, एनी क्वेश्चन, एनी प्रॉब्लम रिगार्डिंग दिस टॉपिक, प्लीज सेंड मी पर्सनल मैसेज, आई विल टेक योर प्रॉब्लम इन नेक्स्ट क्लास। ओके रजे, थैंक यू।